समुद्री तूफान खानून जनूबी कोरिया के जनूबी साहिली शहर बोसन से टकरा गया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक तूफान के ज़ेरे असर तूफानी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश की वजह से समंदर में तुग़यानी आ गई। तूफान की वजह से जनूबी कोरिया में 330 परवाजें मंसूख, जबकि 10,000 से ज़ायद अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। तूफान खानून इससे पहले जापान के दारुल हुकूमत टोक्यो और जनूब मगरिब रीजन क्योशो में भी तबाही मचा चुका है।